हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़रूरी है देखना, और क्योंकि ये चल रहा है बरसात का मौसम, यानी कि बहुत सारी बीमारियां आने का मौसम। बरसात में आपको बारिश देखने को मिलती है, आपको हरे भरे खूबसूरत से पेड़ पौधे देखने को मिलते हैं, और साथ ही बहुत सारी बीमारियां भी इसके साथ देखने को मिलती हैं। तो जो इनके साथ बारिशों के साथ जो बीमारियां आती हैं, उन सबको आज मैं आपको एक ऐसी रेसिपी बताऊंगी जिससे ये सारी की सारी बीमारियां छूमंतर हो जाएंगी, बिल्कुल ही दूर रहेंगी आपसे, और आपकी इम्यूनिटी पावर को भी 100% ये जो मैं आज आपको रेसिपी बताने वाली हूँ वो बढ़ा देगा। एक मैं आपको और बेनिफिट बताऊंगी इसका, कि इसका असर आपके एलर्जी सिस्टम को दूर करने में भी काफ़ी अच्छा काम करता है, क्योंकि मैंने इसको खुद पिया है, खुद यूज किया हुआ है, और मैं इसको अक्सर पीती रहती हूँ, और इससे मुझे बहुत बेनिफिट मिला। और मुझे आपको जैसा कि पता है, मैंने अपने पहले वीडियो में एक बताया था कि मुझे स्नीजिंग की प्रॉब्लम रहती है, मुझे एलर्जी होती है बहुत सारी चीज़ों से, गर्म ठंडे बहुत सारी चीज़ों से एलर्जी रहती है, तो मुझे बहुत जल्दी स्नीजिंग होती है और कभी भी होने लगती है। तो ये मैं आपको बता दूं कि 1 ईयर से मुझे ये सारी प्रॉब्लम मुझसे दूर रही है, बिल्कुल भी स्नीजिंग नहीं हुई है। 1 ईयर से बिल्कुल मैं फिट हूँ, ऊपर वाले की भी दया है, ऊपर वाले का मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी इसके लिए, और अपनी मेहनत का भी शुक्रिया कहूँगी, क्योंकि मैंने इसके लिए भी काफ़ी घरेलू तरीके से अपने स्नीजिंग प्रॉब्लम को दूर किया है। तो इसका मैं बता दूं कि ये जो आज मैं रेसिपी आपको बताऊंगी, इसका एलर्जी को दूर करने में बहुत अहम भूमिका रही है, क्योंकि मैं इसको हमेशा पीती हूँ, और जो मैंने आपको एक जॉली का बताया था, तो जॉली भी मैं लेती हूँ, दोनों चीज़ें लेती हूँ। काढ़ा मैं हफ्ते में 2 से 3 बार बस लेती हूँ, और ये बहुत अच्छा बेनिफिट मुझे करता है। और मेरी 1 साल से जो मैं स्नीजिंग की प्रॉब्लम आपको बता रही थी, वो बिल्कुल दूर है। मुझे अब एक भी छींक नहीं आती है गाइस। मैं आपको श्योरिटी देती हूँ कि आप इसको अपनाइए, और जो मैंने पहले बताया था पहले की वीडियो में, मैं लिंक आपको दे दूँगी, अगर आपने नहीं देखा होगा तो उस वीडियो को देख लीजिएगा। उसको भी आपको लेना है, और साथ में ये लेना है, हफ्ते में 2 से 3 बार आपको पीना है। मैं 100% गारंटी देती हूँ गाइस कि आपकी जो एलर्जी की प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगी। कंटिन्यूसली आप इसको यूज करिएगा, आपका 100% मैं गारंटी देती हूँ कि एलर्जी की प्रॉब्लम, स्नीजिंग की प्रॉब्लम जो है आपकी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। अगर आपको किसी भी तरह का कफ प्रॉब्लम, या फिर जितनी भी मैंने ये बीमारियाँ, बरसाती बीमारियाँ बताई हैं आपको, ये सारा का सारा, ये एक रेसिपी जो मैं बताऊंगी, एक जो काढ़ा मैं बताऊंगी, वो आपका दूर करेगा 100%। तो चलिए देखते हैं कि ये कौन सी रेसिपी है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। आपको दिख रहा होगा मैंने पानी रखा है, और फिर जो इसमें चीज़ें डालनी हैं, चलिए उसे देख लेते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहली जो चीज़ है वो है अजवाइन। अजवाइन हम लेंगे, और ये है 1 बड़ा चम्मच अजवाइन। फिर हम लेने वाले हैं 2 बड़ी इलायची, और इसको आप ओपन करके डालेंगे। और फिर लेना है हमें जैगुअर, यानी कि गुड़, इसको हमें डालना है। और आप इसको रिप्लेस भी कर सकते हैं, आप गुड़ की जगह पे नमक भी डाल सकते हैं, जो कि प्लेन नमक होती है, या फिर सेंधा नमक होती है। आप इसमें से कोई भी नमक का यूज कर सकते हैं गुड़ की जगह पे। तो अगर गुड़ आपके पास नहीं है तो आप इसमें नमक डाल के बनाइए, वो भी आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट करेगा। और अगली चीज़ जो है वो है दोस्तों ये सौंफ। तो सौंफ, खड़ी सौंफ मेरे पास नहीं थी, तो मैंने सौंफ का पाउडर ले लिया है, और आप ले सकते हैं खड़ी सौंफ, अगर आपके पास है तो खड़ी सौंफ 1 चम्मच। तो 1 चम्मच हमने लिया है सौंफ पाउडर। उसके बाद हमें लेनी है फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये है मुलैठी, और मुलैठी का 1 छोटा टुकड़ा आपको लेना है। अगली चीज़ जो लेनी है फ्रेंड्स वो है ये इलायची और लौंग, 2 छोटी इलायची और लौंग, इसे भी खोल के ही हम डालेंगे। अगली चीज़ जो लेनी है गाइस वो है ये काली मिर्च। तो इस काली मिर्च को हम कूट करके डालेंगे। ये सारी चीज़ हमने ले ली है फ्रेंड्स, और ये सारी चीज़ों को हम डालेंगे अपने पानी के अंदर। तो चलिए पानी में डालते हैं। ये देखिए हमारा पानी अब गर्म हो चुका है, और इसमें हम अपनी सारी चीज़ों को डालते हैं।
जाए और पक के बिल्कुल आधा हो जाए तब इसे हम छान लेंगे कप में। तो चलिए पहले इसका इंतज़ार करते हैं इसके पक के आधा होने का। बीच बीच में आप स्पून से इस तरह से इसे हिलाते रहें। इसमें एक और चीज़ डालनी है फ्रेंड्स, और ये है तुलसी का पत्ता। जो भी तुलसी का पत्ता आपके पास है, काली या फिर हरी वाली, वो दोनों में से कोई भी तुलसी चलेगी। आप उसको लीजिए और अच्छे से 4-5 पत्तों को धुल लीजिए पानी से। बिल्कुल अच्छी तरह से साफ़ होना चाहिए पत्ते। और उसके बाद इन्हें हम डाल देंगे अपने काढ़े के अंदर। और ये लीजिए, मैंने तुलसी के पत्तों को भी इसमें डाल दिया और इसे अब हम खौलाएंगे धीमी आंच पर। ये देखिए, अब ये हमारा काढ़ा जो है बिल्कुल पूरी तरह से रेडी हो गया है और ये बिल्कुल आप देख रहे होंगे आधा हो गया है खोलते खोलते। और इसे अब हम चलिए छान लेते हैं। गैस को करते हैं बंद। तो फ्रेंड्स, ये लीजिए, गर्मा गर्म काढ़ा रेडी है आप सभी के लिए। तो चलिए गाइस, इस काढ़े को मैं एंजॉय करती हूँ। आप सभी भी इसे अपने घर पे बनाइए और एंजॉय करिए। और जितनी बीमारियाँ मैंने आपको बताई हैं वो सारी बीमारियों को ये काढ़ा 100% दूर करने वाला है। और अब मैं आपको इसका टेस्ट करके बताती हूँ कि कैसा टेस्ट लग रहा है। हालांकि मैं तो हमेशा पीती रहती हूँ और मैं दोनों तरह का पीती हूँ, कभी गुड़ वाला पी लेती हूँ, कभी नमक वाला पी लेती हूँ। तो इस तरह मैं चेंज करके पीती रहती हूँ। तो आप भी ज़रूर इसे पिए। थोड़ा सा इसमें एक अलग सा मिठास है। और वो जो आपको शुगर का मिठास मिलता है वो इसमें मिठास नहीं मिलेगा। इसमें गुड़ डाला हुआ है तो गुड़ का एक अपना अलग टेस्ट होता है, तो एक अलग से इसमें मिठास है। सो गाइस, मैं आशा करती हूँ कि आज की वीडियो आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ इसे लाइक कर लीजिए। अगली बार फिर मिलेंगे। टिल देन गाइस, बाय बाय, टेक केयर, बाय।